अस्सलाम वालेकुम मैं यूटी फैमिली। कैसे हैं आप लोग? सब उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। और आज के व्लॉग का आगाज़ मैंने किया है अनाइज़ा से। और देखिए अनाइज़ा क्या कर रही है। क्या कर रही हो अनाइज़ा? माइन दे रही हो? दो। चलो पौधे पौधे को पानी लगाओ। लगाओ पानी वहाँ से। पौधे को पानी लगाओ वहाँ से। वाओ दैट्स गुड। वाओ वाओ बहुत अच्छे काम करती है नाइज़ा तो। बहुत अच्छे काम करती है नाइज़ा तो। ये क्या हुआ है? इधर क्या हुआ है? इधर क्या हुआ? अब्दुल्ला ने गिराया आपको? अब्दुल्ला की फैंटी लगाए? अनाइज़ा ने पौधे को पानी दिया। वाओ अनाइज़ा गुड गर्ल है ना। चलो आ जाओ आ जाओ। बस बस बस। ये मेरा है। तो जी ये नाश्ते के बाद का टाइम था। अनाइज़ा पौधों को पानी लगा रही थी और बच्चों की हरकतें वैसे ही बहुत प्यारी लगती हैं। और उसके बाद मैं गई थी मार्केट क्योंकि मुझे कुछ ज़रूरी चीज़ें लेनी थी रूम के लिए। कुछ ज़्यादा तो नहीं लेकिन कुछ चीज़ें चाहिए थी क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं वो फिर इमरजेंसी में लेनी पड़ती हैं और ये वेट नहीं किया जा सकता कि कभी शॉपिंग पे जाएंगे तो लेके आएंगे। तो अभी मैंने भी ऐसे ही किया था। मुझे ये मैट चाहिए था ये वॉशरूम के डोर के लिए क्योंकि जब जूता उतारते हैं तो गीला जूता बाहर आता है तो फिर रूम भी गीला हो जाता है। ये कारपेट टाइप जो है वो मैट और इसके नीचे प्लास्टिक शीट लगी हुई है तो इसलिए पानी बिल्कुल भी नीचे नहीं जाता। तो ये बहुत अच्छा रहता है वॉशरूम के लिए। मम्मा मिठू ने स्कूल लेके जाना था। ये है मुझे। ओपन कर रही हूँ ना मैं। ये देखो ये मिठू प्यारा सा ही है। मिठू के लिए प्यारा सा ही मग है। ये ईजाता का है। ईजाता का किसका है? ये किसका है? बीबी किसका है ये? इजाता ईजाता का। अनाइज़ा ये किसका है? इजाता ईजाता का। प्यारा है? प्यारा। मैं भी खाने को दिखा सकती हूँ। ओके। ये कारपेट टाइप मैट मैंने लिया है ये वॉशरूम के आगे रखने के लिए ताकि चप्पल जो है वो बाहर उतारे। और अभी मैं डालूँगी फिर मैं दिखाऊंगी। और ये रूम के लिए डस्टबिन है। हाँ जी मम्मा वो कह रही है ठीक है। ओके। शॉल है और इसके ये ऐसा स्टफ है कि इसके ऊपर बुर नहीं आएगी। ये गर्म भी होता है बारीक वाला ना। ये है शॉल। अंदर ना रखो यहाँ रखो यहाँ रखो। ये किसका है? ये जायशा का है या दानीन फातिमा का है। जिसको पूरा आएगा वो पहन लेगा। मुझे अच्छा लगा था तो मैं ले आई। ये काफ़ी गर्म है ना विंटर के लिए। ये देखें इसके अंदर ये इस तरह से फर्श सी बनी हुई है। ये विंटर के लिए बहुत अच्छा है ये वाला। और क्या है ये हाई नेक ली है। और मुझे साइज़ का बिल्कुल आइडिया नहीं है कि ये अनाइज़ा को आएगी या मिरहा को आएगी। बहरहाल मैंने ले लिए ली मैंने अनाइज़ा के लिए। अगर मिरहा को आएगी तो मिरहा पहन लेगी। और ये एक ट्राउज़र लिया है ये भी मिरहा का है। तो ये की है मैंने शॉपिंग। भी रूम बिल्कुल सेट नहीं हुआ। कर्टन लगने वाले हैं। सिंडीज वो पड़ी हैं। बस हर चीज़ वैसे की वैसे अभी तक काम नहीं खत्म। ये दानीन की स्टडी चेयर पड़ी है यहाँ पे। और हम डस्टबिन को यहाँ पे डस्टबिन रख दी। और ये मैट इस तरह से मैंने वॉशरूम के दरवाजे के आगे डाल दिया। अब कोई टेंशन नहीं होगी जूते यहाँ पे उतार दें तो बाहर वाले और फिर वॉशरूम वाले जूता पहन के अंदर चले जाएं।
और ये मैंने दराज से भी आज मेरा पार्सल आया, मैंने ऑर्डर किया हुआ था 11/11 की सेल में, ये मुझे हाफ प्राइस पे मिल गया। बाबा क्या पूछ रहे हैं बताओ, क्या हुआ? मानो का मूड ऑफ हुआ? आज इसको पता नहीं क्या हुआ है यार, इसको वो अपनी दानिन फातिमा क्या हुआ? कॉपी मिल गई है, क्या तो हुआ मानो? कहती है कि जी क्या हुआ मेरे बेटे को? क्या हुआ है? दानिन फातिमा का मूड ऑफ हुआ होता कि मम्मा मुझे मोबाइल नहीं दे रही। मैं बहुत कम टाइम के लिए देती हूँ, ज़्यादा टाइम के लिए नहीं देती, लेकिन देती ज़रूर हूँ। आधा घंटा या 1 घंटे के लिए कार्टून देख ले। तो ये साल्ट ग्राइंडर जो है वो आपने देख लिया होगा, ये मुझे बहुत बहुत पसंद थे और मैंने मंगवा लिए। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।